पहले ये वीडियो देखो, उसके बाद कमेंट में बताना। गाइस, मार ईरान रहा है, मरवा इजराइल रहा है, लेकिन दर्द अंधभक्तों को क्यों हो रहा है? जबकि ईरान से इंडिया कच्चा तेल, गैस, केसर, कालीन, ड्राई फ्रूट सब खरीदता है, वहीं इजराइल की क्या बात करें, वो तो गौ हत्यारा है, लेकिन फिर भी अंधभक्त इजराइल को क्यों सपोर्ट करते हैं? कभी सोचा है? मैं बताऊं, तुम एक बार मुस्लिम के खिलाफ तो होके देखो, ये अंधभक्त तुम्हें अपना बाप ना बना ले तो कहना। गोरी फिरती बनाओ दी पक छक ललकार सुने हाथ पीछे हाथ